हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्पी पोटैटो स्टिक। उसके लिए हम बॉयल पोटैटो ले लेंगे, ऑनियन, रेड चिल्ली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, सॉल्ट, ग्रीन कोरिएंडर, सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक ब्रेड ले लेंगे, उसके ऊपर ऐसे फैला देंगे, फिर कट कर लेंगे चाकू की मदद से। फिर ये अरारोट में डिप करके ब्रेड क्रम्ब में मिला देंगे अच्छे से। फिर हॉट ऑयल में डीप फ्राई कर लेंगे।